नमस्कार दोस्तों। आप देख रहे हैं सामने ब्लूटूथ टावर है मेरे पास। रिपेयरिंग के लिए आया है, असेंबल है। और देख सकते हैं ये बनाया हुआ जो कंपनी का है, नहीं ब्रांडेड, लेकिन बनाया हुआ अच्छा टावर होम थिएटर है। इसको टावर भी बोल सकते हैं, लेकिन इसका प्रॉब्लम अलग है थोड़ा सा। देखिए, जब हम कभी इसको चालू करते हैं तो ये जो होम थिएटर है, इसका खाली खरखर आवाज़ आता है, बाकी दूसरा आवाज़ नहीं आता इसके अंदर। और ये आवाज़ क्यों आता है इसके अंदर, ऐसा प्रॉब्लम क्यों आता है, और सब स्पीकर में सेम प्रॉब्लम आता है। कभी कभी ऐसा भी होता है, कुछ स्पीकर में आता है, कुछ स्पीकर में नहीं आता है। कभी कभी आवाज़ ऑटोमेटिकली चालू भी हो जाता है और बाद में फिर खरखर आवाज़ करने लगता है। तो ये प्रॉब्लम क्यों आता है और कैसे आता है, तो इसका सीधा और सॉल्यूशन है इसका। तो मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। ये जो यहाँ पर 3 आईसी लगे हुए हैं, 2030 ए करके, ये जो आईसी है, ये आईसी हमें सब चेंज करने पड़ेंगे, तीनों के तीनों। तो ये सब चेंज करने के बाद ये जो प्रॉब्लम है बिल्कुल सॉल्व हो जाता है। क्योंकि ऐसे प्रॉब्लम में एक आईसी चेंज करने में प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा, इसलिए हमें तीनों के तीनों चेंज करने पड़ते हैं। तो या इस सिचुएशन में हमें ये जो तीनों आईसी है यही चेंज करना एक ही चारा बचता है। तो चलिए हम इसको चेंज करते हैं और देखते हैं कि इसका प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं होता है। क्योंकि बहुत सारे जो प्रॉब्लम आए हैं मेरे पास, और मेरे हाथ से निकल गए बहुत सारे प्रॉब्लम। तो यही एक सॉल्यूशन इसके अंदर होता है। और आप कभी ये जो आईसी चेक करने जाएंगे तो ये आईसी कभी आपको ख़राब नहीं दिखाई देंगे। चेक करेंगे तो ओके ही दिखाई देंगे, लेकिन ये जो आईसी है ये काम नहीं करते, ये देख लो। इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर मैंने ना मल्टीमीटर का यूज़ किया है, ना कुछ आपको चेक करके बताया कि भाई ऐसा यहाँ पर इतना वोल्टेज आता है, यहाँ पर उतना वोल्टेज आता है, उसके बाद आप हमें ये चेंज करना पड़ता है। तो ये सब की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम हमेशा आने वाले प्रॉब्लम है। तो जो भी हमेशा प्रॉब्लम आते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि क्या बदलने से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ओके, तो इसीलिए मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ कि ऐसा कभी आपके पास प्रॉब्लम आता है तो आप ये करके देखिएगा, आपका प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर जो तीनों भी आईसी है ये हम अभी चेंज कर देते हैं, और फिर आपको मैं चेक करके भी बताऊंगा कि यहाँ पर इसका आवाज़ क्लीन और क्लियर आता है कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए मैंने पूरे के पूरे जो ड्राई कर दिए हैं, अभी इसको हम निकालते हैं बाहर, ठीक है। तो चलो यहाँ से हम पहले तो स्क्रू निकाल लेंगे। ओके, ये अच्छी बात है कि इसको स्क्रू ही लगाया है, चाकू वगैरह नहीं लगाया, नहीं तो पूरा किट खोलना हमें पड़ जाता। तो यहाँ पर खाली स्क्रू निकाल दिए मैंने, और आईसी भी निकाल देता हूँ यहाँ से। थोड़ा आईसी चिपके हुए हैं तो थोड़ा सा इसके स्क्रू ड्राइवर का प्रयोग करना पड़ेगा यहाँ पर। ये देखो चिपके हुए हैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा। ओके, तो ये हमने निकाल दिया है इसको। ये देखो तीनों के तीनों यहाँ पर एक्सचेंज करेंगे। ये पुराने वाले साइड में रखते हैं और नए वाले यहाँ पर फिटिंग करते हैं। देखिए इस तरह का। अभी देखिए ये हाथ में लिया है मैंने, कभी कहाँ से फटा फटा हुआ नहीं है, फूटा हुआ नहीं है, या कुछ खराब ऊपर से दिखता नहीं है, तो भी ये प्रॉब्लम आता है। तो ये प्रॉब्लम ऐसा क्यों आता है, ये वीक हो जाते हैं या उसके अंदर कुछ होता होगा, तो इसे लिए ये प्रॉब्लम आता है। और हम ज़्यादातर ऐसे कब चेंज करते हैं, एक तो आवाज़ नहीं आता है कुछ भी, या ऊपर से दिखता है कि ये ख़राब हो गया है, ये जल गया है, तो इसीलिए चेंज करते हैं। लेकिन ये जो प्रॉब्लम है ये बहुत ही अलग प्रॉब्लम है, जो कि आपको चेक करने से नहीं मिलेगा। ओके, तो यहाँ पर देखो अभी मैं जो भी ये नया नया है जो यहाँ पर मैं लगा रहा हूँ, तीनों के तीनों।
ये देखो यहाँ पर तीनों लगा के फिर हम सोल्डरिंग करेंगे और देखते हैं कि भाई इसके अंदर ये जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो पाता है या नहीं हो पाता। तो 100% तो होना ही चाहिए। थोड़ा दिक्कत आ रही है यहाँ पर ये आईसी बिठाने के लिए, क्योंकि मैंने यहाँ से किट खोला नहीं है। ऐसा ही कोशिश कर रहा हूँ बिठाने की, उस वहाँ तक हाथ पहुँच नहीं पाता जल्दी। तो चलिए ठीक हो गया वो। तो जो भी नए टेक्नीशियन है उनके लिए मैं ये बात करता हूँ कि जितना आपको अनुभव ज़्यादा आएगा उतना आपके लिए ये जो काम करना है वो आसान हो जाता है। ओके, तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देखा करो। ज़्यादा से ज़्यादा आप जितना भी आप मतलब पढ़ाई करेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहता है। या देखिए यहाँ पर मैंने सब जो सॉरी आईसी जो है यहाँ पर बिठा दिए है और इसको स्क्रू भी लगा देता हूँ। स्क्रू लगाते वक्त एकदम फिटिंग होना चाहिए और थोड़ा सा पेस्ट भी लगाना चाहिए उसके अंदर। मैंने पेस्ट पहले से थोड़ा सा लगा के रखा था, क्योंकि वो लगाने के लिए आपको दिखाता तो बहुत ही सारा लंबा वीडियो हो जाता है, प्रोसेस बहुत बड़ी हो जाती है। तो मैं ज़्यादातर जितना कोशिश करता हूँ वीडियो को छोटा करने का उतना कोशिश करता हूँ। ओके, तो चलिए यहाँ पर देखते हैं कि अभी मैंने जो आईसी फिटिंग किया है उसको सोल्डरिंग कर देते हैं और देखते हैं कि ये प्रॉब्लम क्या होता है इसका। ये देखो यहाँ पर जब हम सोल्डरिंग करना होता है तभी आपस में देखना चाहिए कि कभी शॉर्ट ना हो जाए। तो यहाँ पर देखो मैं 1 सेकंड में सब इसको सोल्डरिंग कर देता हूँ। ओके, देखिए इस तरह से। तो दोस्तों ये सब चीज़ों में थोड़ा सा वक्त लगता है सोल्डरिंग करने में या काम करने में। तो तब तक आपने कभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि ऐसे बहुत सारे जो इलेक्ट्रॉनिक के बारे में मैं जानकारी देता रहता हूँ। तो जितना भी आपका काम का होगा उतना ले लीजिएगा। ओके, नहीं होता तो छोड़ दीजिएगा। इसलिए बोल रहा हूँ कि बहुत काम के वीडियो होते हैं मेरे, तो ज़रूर सब्सक्राइब करके रखना। और एक वीडियो कभी आपको अच्छा लगता है, कभी आपका इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ज़रूर इसको लाइक करना, शेयर भी करना, क्योंकि जिन्होंने ये वीडियो नहीं देखा होगा या देखने वाले हैं तो आप शेयर करेंगे तो ही ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाएगा और उनको भी फ़ायदा होगा। ओके, तो ज़रूर शेयर करना दोस्तों वीडियो के लिए। तो यहाँ पर सब हमारे जो आईसी है यहाँ पर पूरी तरह से सोल्डरिंग हो चुके हैं और फिटिंग भी हो चुके हैं। अभी यहाँ पर थोड़ा सा मैं क्लीन करता हूँ, क्योंकि देखिए यहाँ पर जो किट है बहुत सारा गंदा हो चुका है। तो थिनर डाल के मैं यहाँ पर थोड़ा सा क्लीन कर देता हूँ। ये देखिए पीसीबी क्लीनर है। तो ये कभी आप क्लीन करेंगे तो दिखने में अच्छा दिखता है, और कभी आपसे गलती से भी शॉर्ट सर्किट हो जाता है थोड़ा बहुत, तो यहाँ से क्लीन होने के बाद दिखने लगता है कि यहाँ पर अपना शॉर्ट हुआ है आईसी का पॉइंट, तो ये दिखने लगता है यहाँ पर। तो इसलिए कभी भी ये किया करो, क्लीन किया करो। तो चलिए मैं दो चार स्क्रू बाकी है लगाने के लिए, वो लगा देता हूँ और आपको चालू करके दिखाता हूँ कि इसका आवाज़ सही आता है या नहीं आता है। ओके, तो चलो यहाँ पर एक स्क्रू और बाकी है, इसको लगा देता हूँ। ओके, ये लग चुका है। अभी मैं इसको ऑन करता हूँ। देखिए मैंने ऑन किया और ये जो FM मोड आवाज़ आप सुन पा रहे हैं इसका, ओके, FM का। और मैं मोड चेंज करता हूँ। देखिए मोड चेंज करने के बाद भी आवाज़ इसका आ रहा है। ओके,
तो मैं इसका सॉन्ग भी सुना देता हूँ आपको, लेकिन आवाज़ नहीं सुना सकता, क्योंकि यहाँ पर मैं खाली आपको ऊपर चालू है कि नहीं ये सुना सकता हूँ, क्योंकि कॉपीराइट का इश्यू आता है। तो इसलिए देखिए मैंने ऑन किया है ब्लूटूथ, या अपने सॉरी मेमोरी कार्ड लगा दिया है, और यहाँ देखिए ये कागज़ लगा है, यहाँ पर ये कागज़ फर-फर कर रहा है देखिए यहाँ पर। इसका मतलब ऊपर भी ओके चालू हो चुका है दोस्तों। कभी ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करना, शेयर करना, और ऐसे ही सारे वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसा ही कुछ टॉपिक लेकर, ऐसा ही कुछ वीडियो लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद।